हेलो, गुड मॉर्निंग मॉम। अरे शिनचैन, तुम उठ गए? चलो अब पढ़ाई कर लो। आज कितनी गर्मी हो रही है मॉम, इसलिए मैं थोड़ी और देर सोना चाहता हूँ। और मॉम जानती हैं, मुझे सब पता है कि ऐसी कौन सी बात है जिस वजह से आज आप दिन में नहीं सोई हैं। चुप हो जाओ तुम। मॉम ये क्या है, मुझे बताइए ना। पता है शिनचैन, तुम्हारी ग्रैंडमा ने तुम्हारे लिए कुछ गिफ्ट्स भेजे हैं। मेरे लिए गिफ्ट्स भेजे हैं? इसका मतलब एक्शन कामिन की मूवी, बहुत तरह की चॉकलेट्स, जूसेस। अरे कुछ भी नहीं है। ये किमोनो कितना सुंदर है ना। अरे हिमावारी, तुम भी उठ गई? अरे ये तो फटा हुआ है। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये ऐसा ही होता है, तुम्हें इसे इस तरह पहनना चाहिए। लेकिन इसकी स्लीव्स कितनी लंबी और खुली है मॉम। उसकी फिक्र तुम मत करो, मैंने ठीक से बांध दिया है। अरे वाह, इस ड्रेस में तो तुम बहुत अच्छे लग रहे हो शिनचैन। लेकिन इसे पहनकर चलूंगा। शिनचैन, इस तरह की ट्रेडिशनल ड्रेस पहनकर ध्यान से चलना चाहिए। अब तुम जल्दी से इसे उतार दो, वरना गंदा हो जाएगा। अरे हिमावारी, क्या हुआ? अच्छा, तुम भी अपना किमोनो पहनना चाहती हो? अरे वाह, तुम कितनी सुंदर लग रही हो। लड़कियां वैसे भी ट्रेडिशनल ड्रेस में बहुत सुंदर लगती हैं। तुम दोनों इस ड्रेस में कितने अच्छे लग रहे हो। मैं इस ड्रेस में तुम दोनों की फोटो खींचकर ग्रैंडमा को भेज देती हूँ। शिनचैन! अरे ये लड़का कहाँ चला गया? हाँ? अरे वो किमोनो पहनकर बाहर चला गया। दीदी दीदी सुनिए जरा। दीदी, आपको प्लेग्राउंड जाने का रास्ता पता है क्या? ये तो किमोनो पहना हुआ है, बहुत अच्छे लग रहे हो। अब मैं इतना भी कुछ खास नहीं लग रहा। क्या आप मुझसे कल का मौसम जानना चाहेंगी? ओए! अरे हिमावारी सैटेलाइट तो टूट गई। ये लो। अरे आप कितनी अच्छी हैं, मेरा तो दिल ही भर आया। ऐसी कोई बात नहीं। ये बिल्कुल ब्रॉन्ज स्टैचू की तरह दिख रहा है। हाँ? इधर देखो, इसने किमोनो पहना हुआ है और इसके पास एक डॉग भी है। साइको-सान! तुम वहाँ ऊपर खड़े होकर क्या कर रहे हो? स्टैचू खेल रहा हूँ। क्या तुम हमेशा शीरो के साथ ऐसे ही खड़े रहोगे? वो असल में बात यह है कि मैंने ये एक्सपेंसिव ड्रेस पहनी है, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना स्टैचू खेल लिया जाए। तुम हमेशा बोलते समय गलती करते हो। तुमने एक्सपेंसिव नहीं, ट्रेडिशनल ड्रेस पहना है। अरे कजामा, तुम हमेशा छोटी छोटी गलतियाँ निकाल कर क्या दिखाना चाहते हो बताओ? क्योंकि तुम हमेशा उल्टी बातें करते हो। ओह मेरा प्यारा शीरो, क्यूट बच्चा। तुम पे ये ड्रेस बहुत अच्छी लग रही है। गर्मियों में तो इसी तरह की ट्रेडिशनल ड्रेस पहननी चाहिए, बहुत मजा आता है। अरे मेरे पास एक प्लान है। मुझे पता है, तुम्हारे प्लान हमेशा बेकार होते हैं। इसने ट्रेडिशनल ड्रेस पहनी हुई है, इसका मतलब ये साइगो-सान है। तो अब तुम सब सुनो कि मेरा प्लान क्या है। समझ गया, अब हम नाटक खेलेंगे। हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। पुराने जमाने में साइगो-सान हुआ करता था। वो बहुत जल्दी बड़ा आदमी बन गया। इस नाटक में शिनचैन साइगो-सान की एक्टिंग करेगा। साइगो-सान की चॉकलेट बनाना की फैक्ट्री होती है और मैं उस फैक्ट्री की मैनेजर बनूंगी। शिनचैन मुझे प्रमोशन देना चाहता है, पर फैक्ट्री के लोग नहीं चाहते कि ऐसा हो। कजामा और मसाओ उन जलने वाले लोगों का रोल करेंगे और बोचैन हमारा चाय वाला बनेगा। अरे तुम बताओ, सब कहाँ गए? नैनी अपने आप ही प्लान बनाती है और फिर खुद ही उसके हिसाब से रोल डिसाइड करती है। सही कहा तुमने, वो हमेशा ऐसे ही बिहेव करती है। वो बहुत ज्यादा बोलती है, रेडियो की तरह बोलती ही रहती है। उसे लगता है वो बहुत सुंदर है। हम लोग लकी हैं जो वहाँ से भाग आए, नहीं तो हमें नाटक खेलना पड़ता। वेलकम बैक मॉम। तुम अंदर कहाँ जा रहे हो? और बिना बताए कहाँ चले गए थे तुम? तुमने इस ड्रेस का ये हाल कर दिया। अब मैं तुम्हें नहीं
बैटल। बहुत बहुत शुक्रिया। ओए, आज तुम मुझसे नहीं बच सकते ब्लैक पांडा। क्या तुम मेरा फाइटिंग स्टाइल देखना चाहते हो? हिमावारी, देखो मेरे पास बहुत अच्छी चीज है। अरे अरे, क्या है मॉम? ओ, ये तो बहुत ही पुराना दिख रहा है। इसके अंदर क्या है मॉम? मुझे डर है आपने फिर से कोई बेकार की चीज खरीद ली है मॉम। तुमसे किसने कहा कि ये बेकार की चीज है शिनचैन? पप्परा, पास्ता मशीन। ओ, सस्ता मशीन? पास्ता मशीन। वो क्या होती है? हम इस मशीन की मदद से घर में ही नूडल्स बना सकते हैं। मोमोज नहीं बना सकते? नहीं, सिर्फ पास्ता बना सकते हैं, समझे? ओ, खस्ता कचौड़ी। कचौड़ी नहीं, पास्ता पास्ता। अरे तुम दोनों इतना शोर क्यों मचा रहे हो? क्या हो गया है? ये क्या है? ये पास्ता मशीन है हैरी। लेकिन इसे क्यों खरीद लिया मित्सी? अपने पैसे क्यों बर्बाद करती हो? आप बिल्कुल सही कह रही हैं डैड। मॉम की तो आदत है बेकार की चीजें खरीदने की, इन्हें कौन समझाए। तुमसे कितनी बार कहा है मित्सी, इस तरह फालतू चीजें खरीद कर पैसे बर्बाद मत किया करो। डैड, समझाने का कोई फायदा नहीं। ऐसी बेकार चीजें खरीदने से तो कहीं बेहतर होगा तुम मेरी पॉकेट मनी बढ़ा दो। वो पैसे कुछ काम तो आएंगे मित्सी। आप बिल्कुल सही बोल रहे हो। और फिर उन एक्स्ट्रा पैसों से आप मेरे लिए खिलौने खरीद लेना डैड। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह की बात करने की? तुमने क्या कहा मैं फिजूल खर्च करती हूँ? हाँ? ये पास्ता मशीन एक इटालियन शेफ ने बनाई है। जब उसने इस मशीन के बारे में लोगों को बताया तो उस समय लोगों ने कहा, क्या आप झूठ बोल रहे हैं, विश्वास नहीं हो रहा। सब लोग इसी तरह से बिहेव कर रहे थे। इस मशीन की मदद से हम घर में ही नूडल्स बना सकते हैं। अच्छा है ना? इसके अलावा मुझे फ्रांस की 7 पास्ता प्लेट्स भी मिली है और एक बहुत ही अच्छा कटिंग नाइफ भी। इसके अलावा पैन, टी केटल भी मिला है। मैं हमेशा सेविंग में विश्वास करती हूँ, इसीलिए मैंने ये मशीन खरीदी। क्यों, समझ गए ना? हाँ, समझ गए। अब हम पास्ता बनाएंगे। पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले आटे के बीच में गड्ढा करना चाहिए, इस तरह। और फिर इस आटे के अंदर एक अंडा डालो। उसके बाद आटे को ठीक से गूंद लो। ओहो, अब समझ आ रहा है कि पास्ता कैसे बनता है। अच्छा है ना? अब कम से कम तुम समझोगे कि मम्मा कितनी मेहनत करती हैं तुम्हें अच्छा अच्छा खाना खिलाने के लिए, है ना शिनचैन? वैसे मुझे लगता है कि आपको इतनी मेहनत करने की क्या जरूरत है मॉम। सुपरमार्केट में इतना सारा पास्ता मिलता तो है ही। क्या कहा तुमने? हाँ? तुम्हें मेरे हाथ का बना खाना पसंद नहीं है क्यों? मैं बहुत थक गई हूँ। घर में इतनी सारी चीजें बनाना बहुत मुश्किल है। हैरी, ये काम आप कर देंगे प्लीज? तब तक मैं सब्जियाँ काट देती हूँ, ठीक है? ठीक है मित्सी। ओके मॉम। ये सचमुच बहुत मुश्किल काम है। मॉम, जरा इधर भी तो देखिए। हाँ? आइसक्रीम। ये तो अच्छा है। और ये है कुकीज। जरा एक मिनट रुको शिनचैन। इसकी शेप देखकर मुझे नहीं लगता कि ये कुकी है। ओहो, अच्छा, और ये वाली? चलो, तुम्हें ये शेप पसंद है तो यही सही। आज हम इसी शेप की कुकीज खाएंगे। अब इतना भी कुछ खास नहीं मॉम। तुम यहाँ मेरी हेल्प करने आए थे या शरारत करने? अरे क्या हो गया शिनचैन तुम्हें? मुझे टॉयलेट जाना है। टॉयलेट से आने के बाद अच्छे से हाथ धोकर आना, समझे? ओके मॉम। अरे मॉम ने हाथ धोने को कहा था, वो तो मैं भूल ही गया। मैं आ गया। तुमने हाथ अच्छी तरह धोए हैं ना? हाँ मॉम, अच्छे से। बहुत अच्छी बात है। अब पास्ता बनाने में मेरी हेल्प करो। आटा बिल्कुल तैयार है। अब हम नूडल्स बनाना शुरू कर सकते हैं। अरे, पास्ता मशीन कहाँ चली गई? अभी अभी तो यहीं पर थी। ये क्या हो रहा है शिनचैन? मैं पास्ता मशीन में क्ले डाल के देख रहा हूँ कि पास्ता मशीन काम कर भी रही है या नहीं। तुमसे ये सब करने के लिए किसी ने कहा था क्या? तुमने इस मशीन में क्ले क्यों डाला, बताओ मुझे। हिमावारी,
शांत रहो ना प्लीज, मम्मा को बहुत काम है। बहुत जल्द हम लोग पास्ता बनाएंगे। हैरी, क्या आप पास्ता बना देंगे इस मशीन से प्लीज? हाँ हाँ। हाँ, आ रहा है। वेरी गुड, बहुत अच्छे। आप बहुत अच्छा कर रहे हैं हैरी। आज हम लोग लंच में इटालियन खाना खाएंगे, मजा आएगा। मुझे तो बर्गर खाना है मॉम। पर अभी हम पास्ता बना रहे हैं शिनचैन। अरे ये रुक गई, आगे नहीं चल रही है। बड़ी अजीब सी बात है मित्सी, देखो जरा। लगता है मशीन खराब हो गई है। ये खराब कैसे हो सकती है? मैं कोशिश करके देखती हूँ। हटिए। अरे वाह, ये तो चलने लगी। वाह मॉम, आपने तो पास्ता में सोने के टुकड़े भी डाल दिए। क्या कह रहे हो? मैंने सोने के टुकड़े डाल दिए?